हेलो गाइस, वेलकम बैक न्यू वीडियो वी का डिटेल्स। तो गाइस आज की वीडियो में आपके लिए लेके आ गया पीसी बिल्ड। इस पीसी के अंदर आप गेमिंग, एडिटिंग, स्ट्रीमिंग जो भी काम हो वो आराम से कर सकते हो। और इस पीसी का प्राइस जो होने वाला है वो होने वाला है 78,500। तो गाइस बात करें इस पीसी के बारे में, हमने क्या क्या प्रोडक्ट यूज करा है तो सचिन भैया आपको बताएंगे हमने इस पीसी के अंदर क्या क्या प्रोडक्ट यूज करे हैं और हमारी शॉप के बारे में भी आपको डिटेल्स में बताएंगे। तो सचिन भैया बताइए, इस पीसी के अंदर हमने जो प्रोसेसर यूज करा उसके बारे में बताइए। इस पीसी के अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज किया है वो राइजन 5 5600 यूज किया है। इसके अंदर आपको 6 को 12 थ्रेड मिलेंगे। ओके, और इसका प्राइस क्या रहने वाला है? इसका जो प्राइस रहने वाला है वो 13,000 रहने वाला है टैक्स पेड। ओके, और वारंटी? वारंटी इसकी 3 ईयर होगी। ओके, अब नेक्स्ट बात करते हैं ग्राफिक कार्ड के बारे में। ग्राफिक कार्ड जो हमने यूज किया है इसमें गीगाबाइट का ईगल यूज किया है, जो 12 GB का कार्ड है 3060। ग्राफिक कार्ड की जो प्राइसिंग होगी वो 32,500 होगी। ओके, और इसकी वारंटी? इसकी वारंटी 3 ईयर होगी। ओके, और नेक्स्ट में हमने जो इसमें रैम यूज की है एक्सपीजी की A-Data D30 मॉडल यूज किया है, जो कि 8 GB की रैम है। हमने इसके अंदर 8 GB की 2 रैम यूज की है ताकि ड्यूल चैनल पे चल सके और अच्छा परफॉर्मेंस दे सके। ओके, और रैम का भी प्राइस बता दीजिए एक बारी। रैम का जो प्राइस होगा 2250 रुपये सिंगल स्टिक का होगा। अगर आप ड्यूल लेंगे तो ड्यूल का प्राइस लग जाएगा। ओके, और इस रैम की वारंटी लाइफ टाइम होगी। ओके, लाइफ टाइम वारंटी होगी। अगर आप कभी कोई इशू आए आप डायरेक्ट सर्विस सेंटर जाके इसे रिप्लेस करा सकते हैं। बात करते हैं एसएसडी के बारे में। SSD जो हमने यूज की है इसमें A-Data XPG गेमिंग S5 यूज की है, जो कि 256 GB की SSD है NVMe। ओके, इसका जो SSD का प्राइस जो होने वाला है वो 2500 रुपये होने वाला है और इसकी वारंटी 5 ईयर है। तो भैया बात करते हैं मदरबोर्ड के बारे में, उसके बारे में बताइए। इसमें जो हमने मदरबोर्ड यूज किया है MSI का D550M Pro VDH वाईफाई यूज किया है। ओके, तो इसके अंदर आपको 4 रैम स्लॉट मिलेंगे और 2 ही इसमें आपको M.2 के सॉकेट मिलेंगे, एक 3rd जनरेशन एक 4th जनरेशन। ओके, एक 3rd जनरेशन, एक 4th जनरेशन। तो इसका प्राइस भी बता दीजिए एक इसका बारी। जो प्राइस है 10,500 है। ओके, और वारंटी? वारंटी इसकी 3 ईयर होगी। 3 ईयर इसकी वारंटी होगी। जी। उसके बाद पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई जो हमने यूज किया गीगाबाइट की P650B यूज की है, ओके, जो कि 80+ ब्रॉन्ज है। इसकी वारंटी 3 ईयर होगी। जो कॉस्टिंग होगी वो 4200 रुपये होगी। ठीक है, 4200 रुपये। जी। जैसा कि हमने सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के लिए SSD यूज किया है, ऐसे ही हमने स्टोरेज के लिए एक हार्ड डिस्क यूज की है जो कि 1 TB की है WD Blue। ओके, आप इसमें अपना स्टोरेज रख सकते हो और सॉफ्टवेयर के लिए आप SSD में इंस्टॉल कर सकते हो, तो इससे परफॉर्मेंस बेस्ट आएगा और कोई दिक्कत भी नहीं होगी और कोई आपको? दिक्कत भी नहीं होगी। ओके, तो हार्ड ड्राइव का प्राइस क्या रहने वाला भैया? हार्ड ड्राइव का प्राइस होगा 3000। 3000 रुपये। जी। इसकी वारंटी? इसकी वारंटी 2 साल होगी। ओके, ये अब बात करते हैं कैबिनेट के बारे में। जो हमने इसमें कैबिनेट यूज की है कोर्सर की 4000D यूज की है। इसके अंदर आपको एक ब्लैक फैन मिलेगा बैक साइड में और एक फ्रंट में RGB फैन, और इसमें आप 5 अलग से फैन भी ऐड कर सकते हो। ओके, इसमें 5 फैन हम अलग से ऐड भी कर सकते हैं अगर आपको ऐड करने हैं तो। इसका जो प्राइस होगा 7500 होगा। 7500 इसका प्राइस होने वाला हम है। दे रहे हैं पीसी बिल्ड के साथ। तो एक बार ऑल ओवर पीसी का जितना प्राइस है वो बता दीजिए। ऑल ओवर पीसी का जो प्राइस होगा आपका 78,500 होगा। ओके, 78,500 इसका पूरा प्राइस रहने वाला है। अगर आपको ऐसा पीसी बिल्ड करना है तो आप हमारी शॉप पे आ सकते हो। शॉप का एड्रेस है हमारा अविका रिटेल 105 फर्स्ट फ्लोर कुशल बाजार। बिल्डिंग का नंबर है 3233, जो कि नेहरू प्लेस के अंदर पड़ेगी। तो गाइस अगर आपको भी ऐसा पीसी परचेज करना है तो आप शॉप पे आके विजिट कर सकते हो, ले सकते हो पीसी, नहीं तो ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो, होम डिलीवरी अवेलेबल हैगी। तो गाइस सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जाके चेकआउट कर लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस चैनल पे हमारे ऐसी वीडियो आती रहती है पीसी से रिलेटेड, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।